चलो मनु। कैसे किलो है खजूरी ये सब? 320 का किलो है। और ये वाला 450। यार ले लो। एक ही में हो जाएगा सब। दो एक में ले। यार टेस्ट करा अच्छा लगे तो भाई गिलास दे दो। मुझे सादा देना भाई, नींबू पानी देना मुझे खाली। तुमको चाहिए? हाँ? तुम्हें लाओ ना। पानी मिक्स करेगा वो मिक्स करेगा। पीछे हटो, पीछे हटो, पीछे हटो। मेरा तो 3 गिलास नींबू पानी दो। हाँ मिले सुना। देखो अंकल को मालूम है कि तुमको लेग पीस पसंद है। अंकल तुमको दिए, मैं बोलने वाला था कि इसको लेग पीस दीजिए, लेकिन वो खुद दे दिए तुमको। उनको मालूम था। सलाद ले लो। टेस्टी है? अच्छा टेस्ट है क्या?
भेजा है बस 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 उन लोगों को दे दीजिए और डालिए और डालिए हाँ हाँ रख दीजिए इसके बाद बोले ना ये रखा तो है सबका मंगवा दिया था जब रखा है ना ये नहीं हाँ भाई सर हाँ ठीक सिंगल हेलो हेलो जी चलो ओके ठीक है जा